ये रहम वाला कॉलम है ही नहीं राष्ट्रीय राइफल्स में कि हमारे दिल में रहम आ गया। वो कॉलम है नहीं इन लोगों का। ठीक है, वो देखेंगे। अगर राष्ट्रीय राइफल्स वाले ने देख लिया कि तुमने देश के खिलाफ काम करा है, अगर उनको यह पता लग गया कि तुम हो जो देश के खिलाफ काम कर रहे हो, भारत के खिलाफ काम कर रहे हो, तो बेटा तुम वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल हो जाओगे 1 मिनट के अंदर।